हेलो एवरीबॉडी। क्लर्क स्टेनो के टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं। यदि आप जानना चाहते हैं इसके बारे में पूरी डिटेल से तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका साथी राजेश। स्वागत करता हूं इस वीडियो में और आपके अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज टीवी देसी ताऊ पर। कैसे हो आप सभी दोस्तों? इस चैनल पर हर रोज़ आपके लिए एक या दो वीडियो जॉब से जुड़ी जानकारी पर मैं लेके आता रहता हूं, जो आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल जरूर होती है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो या इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी मिस ना हो। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। तो दोस्तों, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल में ये भर्ती निकली थी। क्लर्क और स्टेनो की इसमें वैकेंसी थी। कुल पद 404 थे। और दोस्तों, इसमें एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम का जो रिजल्ट आया था वो 23/12/2019 को आया था। अब आज इसके 6 तारीख को एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं टाइपिंग के लिए। टाइपिंग टेस्ट होगा दोस्तों इनका 15 मार्च, 21 मार्च, 22 मार्च और 23 मार्च को। ठीक है दोस्तों, 450 के आसपास, 400 के आसपास वैकेंसी थी इसमें। ठीक है, तो अब इसके जो टाइपिंग टेस्ट है तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड टाइपिंग एडमिट कार्ड। तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपना जो एडमिट कार्ड है वो अब डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी और अपना जो पासवर्ड है वो डालना है। उसके बाद में लॉगिन पे क्लिक कर लेना है, आपका एडमिट कार्ड आपके सामने आ जाएगा। तो ये एक डिटेल थी दोस्तों, एक अपडेट थी जो आपके साथ शेयर करनी थी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको अपडेट पसंद आई। यदि अपडेट पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों, यदि आप एसएससी के पुराने पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप अपने ऐप पर कर सकते हैं, KTDT ऑनलाइन एजुकेशन ऐप पर। यहाँ पर आपके लिए अनेक प्रकार का स्टडी मटेरियल मैंने डाल रखा है। फ्री क्विज टेस्ट भी है, डेली करंट अफेयर भी डाली जाती है। और दोस्तों, आज ऐप को अपडेट किया जा रहा है, जिसके तहत आप जो 10,000 क्वेश्चन हैं उनकी PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप KTDT ऑनलाइन एजुकेशन ऐप को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद।